हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं बी नाम से सबसे बेहतरीन आई लव यू शायरी। अगर शायरी का एक लाइन भी पसंद आए दोस्तों तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, हम शायरी को स्टार्ट करते हैं। पलके झुका कर आपको सलाम करते हैं, दिल की दुआ आपके नाम करते हैं। पलके झुका कर आपको सलाम करते हैं, दिल की दुआ आपके नाम करते हैं। कबूल हो अगर तो मुस्कुरा देना, कबूल हो अगर तो मुस्कुरा देना। हम ये प्यारा सा दिल आपके नाम करते हैं, हम ये प्यारा सा दिल आपके नाम करते हैं।